सना परवीन, शहनाज बेगम को मिल चुका है। सादिया परवीन बेटा तुम जाओ, सादिया परवीन खड़े हो जाओ। ये क्या है? चाहत बेगम, माशाल्लाह। देखो एक अभी नापेंगे, एक 42 की बच्ची होगी, लेकिन देखिए इनाम मिल रहा है इनको, माशाल्लाह। कहाँ घर है आपका? घर कहाँ आपका? सादिया परवीन कौन है? आइए, सना परवीन को दिया बेटा, माशाल्लाह। चलिए माशाल्लाह। तरन्नुम परवीन, हाफिज बुखारी दीजिए। ज़ैनब परवीन, चाहत परवीन को दीजिए। चाहत बेगम को बेटा, चाहत बेगम माशाल्लाह। मौलाना फिरोज साहब तशरीफ लाएं। बेटा चाहत देखो, उधर देखो चाहत बेटा, क्या बात है, हर एक की चाहत है। तरन्नुम परवीन मिल चुका है इनको। ज़ैनब परवीन बेटा जाओ, ज़ैनब, ज़ीनत परवीन माशाल्लाह। बेटा लो बेटा, इधर लो। मसरूफा क्या है? मसरूफा है क्या? बाप रे बाप, बहुत मसरूफ रहती हैं। आइए, अल्लाह ताला दीन के लिए मसरूफ रखे हमेशा। मसरूफा बेटा आ जाओ। आशिया परवीन, अलीशा परवीन माशाल्लाह। बेटा अलीशा, बेटा अलीशा। शाहीना परवीन, क्या है? शाहीना है, शाहीना आजा। मरियम खातून माशाल्लाह, माशाल्लाह। तुम्हारा मरियम है? आजा बेटा मरियम। शाहीना खातून मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं इनके वालिदैन, इनके माँ बाप, खासतौर से इनकी माँ, जिन्होंने 9 महीने इन बच्चों को अपने पेट में रखा, परवरिश की, और आज ये बच्चियां स्टेज पर आकर इनाम हासिल कर रही हैं। कायनात परवीन भी आ जाए माशाल्लाह। और सबसे ज्यादा मुस्तहिक मुबारकबाद हैं जनाब हाफिज निजामुद्दीन साहब। हम तमाम सब मिल करके हाफिज निजामुद्दीन साहब के दस्ते मुबारक आओ बेटा, सब मिल करके नातवा, नहीफ, कमजोर, लेकिन मर्द मुजाहिद हैं। असल में सीने में जो ताकत और अज़्म और इरादा जो होना चाहिए वो मजबूत है। हम अपनी माओ से दरख्वास्त करेंगे, बहनों से दरख्वास्त करेंगे, घर जाना और घर जा करके अपने बेटों को तैयार करना, और उम्मे कुलसूम मदरसे के लिए हर महीना चंदे का टुन्नी तैयार करके रखना, और हर महीने मदरसे ला करके चंदे देना माशाल्लाह। बाकी जो बच्चियां हैं उनके लिए डब्बे बाद उनको मिल जाएगा। चलिए माशाल्लाह, नमाज का वक्त। हाँ, जिस क्या नाम है? शाइस्ता। बेटा क्या नाम है? चंदा है। एहसान साहब जो हाफिज निजामुद्दीन साहब के सारूकी हैं, वो अभी ज़ेर इलाज में साबरीन माशाल्लाह। साबरीन भी है, उनकी तरफ से 500 से चंदे आए हैं। अल्लाह कबूल फरमाए और सेहत तंदुरुस्ती अता फरमाए माशाल्लाह। शहनाज तकरीर पेश करेंगी। अच्छा, कायनात को मिल चुका है, कायनात को इनाम मिल चुका है। चल बेटा, चलिए आखिरी लड़की, आखिरी बच्ची शहनाज, आइए बेटा। छोटी सी तकरीर करना था, नन्ही मुन्नी सी मरियम को गिफ्ट मिल चुका है। मरियम आइए बेटा, जिन बच्चों को गिफ्ट नहीं मिला जाए, जो लोग को मिल गया है जो लोग। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नहमदुहू व नसल्ली अला रसूलिल करीम। अम्मा बाद। अब लोग बैठ जाएं, तशरीफ कैसा से अब लोग बैठ जाएं। इतना से जिन बच्ची को नहीं मिली इनाम वो आके यहाँ लाइन से खड़ी हुआ, बाकी जिन लोग मिल गया चले आओ बैठने। बातबाजी के लिए ग्रुप अलिफ और बा वो तैयार हो जाए। हाँ, उन लोग को टाइम दिया जाएगा जी। अब आपके सामने स्टेज पर शहनाज परवीन। मोबाइल न होता तो क्या होता?
आप लोग बैठ जाए, आप लोग बैठ जाए, यहाँ से बैठ जाए। जिस तरह से सब बच्चियों का सुने, इनका भी सुने, उलमा किराम में तशरीफ फरमा, उनका भी सुने। अब तक फिर इंशाअल्लाह आज के इस पुरवकार तालीमी व सकाफती मज़ाहिरा के इस मुबारक मौका पर स्टेज पर तशरीफ फरमा असातिज़ा किराम, दूर दराज से तशरीफ लाए हुए मेहमान निज़ाम और अज़ीज़ साथियों की दिल की गहराई से इस्तकबाल करती हूँ और मैं शुक्रगुज़ार हूँ अपने इन असातिज़ा किराम जिन्होंने मुझे इस मुबारक प्रोग्राम में कुछ कहने का मौका दिया। वो है मोबाइल ना होता तो क्या होता, एक ऐसा आला जो 7 समंदर दूर बैठे अपने अजीज व वक़ारिब की दिल की आवाज़ इन्हीं के दिलों में उतारता। सदर अली वक़ार कितने टूटे दिलों को मिलाया, कितने रिश्ते को जोड़ा, लेकिन सदर अली वक़ार इसी आले ने कितने खानदानों के चिरागों को गुल कर दिया, इसी आले ने कितने रास्तों को खत्म कर दिया। एक ही कमरे में बैठी मेरी माँ, बहन, भाई एक दूसरे से बात तक नहीं करते, इस आले ने इंसान को एक कमरे में बंद होने पर मजबूर कर दिया। अगर मोबाइल ना होता तो ये तमाम रिश्ते एक साथ बैठकर खुशगपियों में मसरूफ होते, मगर मोबाइल फोन से शराफत और तमीज को पसे पुस्त डाल दिया। यहाँ तक कि सी घंटियाँ खाना काबा और मस्जिद नबवी में भी सुनाई देती है। सदर अली वक़ार हम आरज़ू करते हैं कि हम खाना काबा की ज़ियारत करें, मगर अफसोस कि हम वहाँ पहुँचने से पहले मोबाइल निकाल कर सेल्फियाँ बनाते नजर आते हैं। सदर अली वक़ार हमारी नौजवान नस्ल जो आज दिन रात मोबाइल फोन का इस्तेमाल करके बर्बाद हो रही है, अगर मोबाइल फोन ना होता तो आज इकबाल के शाहिरों के हाथों में किताबें होती। जी हाँ, वही शाहीर जिन्हें सितारों पर कमंदे डालती थी, मगर आज सितारों पर कमंदे डालने के बजाय किसी सितारों पर कमंदे डालते हुए नजर आते हैं। अगर हमारी नौजवान इस जानिब ना दौड़ रही होती जहाँ मगरिबी ज़राई पहुँच चुके हैं, हम अंधी तकलीद में अपने इक़्तिदार को भूल चुके हैं। इन्हीं में से किसी ने मोहम्मद बिन कासिम जैसा किरदार बनना था, किसी ने खालिद बिन वलीद जैसा शमशेर जंग बनना था, किसी ने उमर फारूक जैसा मनसब बनना था, किसी ने उस्मान गनी जैसा शर्म हया का पैकर बनना था, किसी ने अल्लामा इकबाल जैसा मुफक्किर और कायद आजम जैसा रहनुमा बनना था, मगर आज वो मोबाइल में कच्चा बादाम जैसा गाना सुनते हुए नजर आते हैं। अगर सोशल मीडिया की बात की जाए जहाँ नौजवान नस्ल टिकटॉक पर अपने आप को बर्बाद कर रहे हैं, अगर मोबाइल फोन ना होता तो आज इन्हीं में से कोई मरियम मुख्तार और गुरफत करीम बनती, इन्हीं में से कोई वलीउद्दीन अबे और टीपू सुल्तान बनना था। जिन नौजवान को अच्छा नसीब तालीम देना था, इन्हीं मोबाइल फोन के लेटेस्ट मॉडल दिए जा रहे हैं। इस नक्शा नक्शी के दौर में हम मोबाइल जैसी बलाओं को एक तरफ रखकर अपने रिश्तेदारों से बातचीत करके देखें तो हमें एहसास होगा वक्त कितना खूबसूरती से गुजरता है। हिम्मत तो उठाओ सभी बाजार चले, है हिम्मत तो उठाओ सभी बाजार चले, खरीदना है मोबाइल तो अपनी किस्मत आजमा ले। हो गया है अगर आईफोन लेकर पिंडी गैलेक्सी के नाम पर अपना सर लुटा दो। हाय कमरे में बैठी मेरी माँ, बहन, बेटी की यादें, आओ बैठकर बात करें स्टेटस की यादें। मोबाइल के नशे में इस कदर चूर बैठे हैं, मोबाइल के नशे में इस कदर चूर बैठे हैं, एक कमरे में होकर भी सब दूर दूर बैठे हैं। गुजरने लगी है अब जिंदगी किस्तों पर, गुजरने लगी है अब जिंदगी किस्तों पर, एक छोटा सा मोबाइल भारी पड़ गया है रिश्तों पर। आप सबकी समाअतों का बहुत बहुत शुक्रिया। माशाअल्लाह बहुत अच्छे अंदाज में ये बच्ची तकरीर पेश कर रही थी। अब आइए आपके सामने इस्लामी क्विज पेश करने के लिए रजिया सुल्ताना और फातिमा को दावत दे रहा हूँ, वो आए और अपनी क्विज पेश करें। अच्छा, उसके बाद बैतबाजी जो 2 ग्रुप में है, ग्रुप अलिफ और ग्रुप बा, आप दोनों तैयार रहेंगे, दोनों ग्रुप तैयार रहेंगे।
माशाअल्लाह। ये दोनों बच्ची थी जो सवाल जवाब कर रही थी कुरान के ताल्लुक से। हमें इसके बाद चाहत शबीना